आप जानते हैं एक छींक हमारी जान भी ले सकती है। अगर आप भी उन लोगों में से हैं जो बहुत ही तेज छींक मारते हैं तो इसे आज ही बंद कर दीजिए, क्योंकि आपको सुनकर आश्चर्य होगा कि एक स्टडी में पाया गया है कि अगर आप बहुत ही तेज छींकते हैं तो हमारे रिब केज की बोन पर फ्रैक्चर होने का खतरा रहता है। और कुछ केसेस में तो यह भी पाया गया है कि जो लोग अपनी छींकें रोकते हैं उन्हें कान के पर्दे फटने से लेकर हमारे दिमाग, आंख और गर्दन की नसें फटने का भी खतरा रहता है, जिससे एक इंसान की मौत भी हो सकती है। ऐसी ही दिलचस्प इंफॉर्मेशन के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।